everything together, no? Everything together. We are excited. I am super nervous. I don't know about you. I'm very excited. Yeah, very excited and very happy that finally it's happening. The movie is out in the theaters and we are very, very, very excited. मेरे इंस्टाग्राम पे बहुत लोग जो पुणे से हैं या दूसरे जगह से हैं सिनेमा हॉल के अंदर फिल्म का बाइट सेंड कर रहे हैं कि क्लिप सेंड कर रहे हैं तो अभी आज मुझे लगता है 10-20 ऐसे मैसेज आ गए तो मैंने एक मैसेज मेरी स्टोरी में डाला तो सब ने स्टार्ट किया कि सेम पिक्चर उनके थिएटर में पुणे में कुछ हैं मुंबई और दिल्ली में तो मुझे लगता है कि सारे इंडिया वॉच करने चाहिए ये मूवी आपके लिए बनाया है बहुत एंटरटेनिंग है सब कुछ है इसमें एक्शन है कॉमेडी है सस्पेंस है एडवेंचर है या माय फ्रेंड्स एंड फैमिली दे ऑल आर हियर एंड वी आर वेरी एक्साइटेड टू वॉच द फिल्म ऑफ कोर्स मुझे भी स्टोरीज पे कमेंट्स आ रहे हैं टैग्स आ रहे हैं लाइक पीपल आर पोस्टिंग यू नो दे आर वॉचिंग दे आर इन द थिएटर्स दे आर कमेंटिंग ऑन माय एक्टिंग एंड आर फिल्म ऑल टुगेदर तो वो सब देख के बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और अंदर थोड़ी सी बटरफ्लाइज भी है बट आई पर्सनली हैवन वॉच द होल फिल्म येट सो आई एम वेरी एक्साइटेड एंड माई फैमिली एंड माई फ्रेंड्स दे आर ऑल वेरी एक्साइटेड There's always scope for improvement. There's always something, like, I mean, you can't be 100%. But I think we've done our best, and the movie has gone better than expected. So we really like how it's looking. We have seen the trailer, which is very nice. So tonight we are very happy to be sharing this evening, the first screening with our families. Our friends, my mom is here, she's working for that person for me. So basically, we've done our best and I think it's looking better than expected. आज जो है फ्रेंड्स एंड फैमिली जैसे देखने वाले हैं, wanted to know कौन आपका क्रिटिक है या फिर फ्रेंड्स और फैमिली में यार ऑनेस्टली माय होल फैमिली इज माय बिगेस्ट क्रिटिक आई फील सबसे पहले कुछ भी हो फोटोज वीडियोस फिल्म ट्रेलर सीन्स एवरीथिंग आई शेयर विद देम एंड माय यंगर ब्रदर ही इज वेरी मच इनटू ऑल दिस सो ही इज द फर्स्ट पर्सन टू टेल मी वेदर इट्स गुड और नॉट गुड और व्हाटएवर बट आई टेक देयर फीडबैक वेरी सीरियसली एंड दे आर द फर्स्ट वंस आई शेयर माय प्रोजेक्ट्स विद एंड दे हैव रियली रियली लाइक्ड इट सो आई एम वेरी हैप्पी See, on my part, my sister is the biggest critic. So she would always say, your hair is like this, you have to do it this way. Yeah. But I think she loved the trailer. She has all good comments, but I don't know. She will see the movie for the first time as well. So I don't know what her reaction will be, but I can answer this after the screening. But I'm sure she will love it. And producer and actor also. So which part is more difficult? I would say being an actor is probably the easiest thing. It's a lot of work is done by people in the background, the director, the editor, the writer, the creative director, the costume people. So everyone has done like an amazing work. The actor, I wouldn't say the job is easy, but it's the easiest among all of those, I would say, because you're controlled, you're pampered. I mean, the good thing, we have two very good producers, young producers, Farin and Yash. They've done amazing work. Our director, Adi, is very, he's superb to work with, very energetic and everything. So I would say, to answer your question, it's probably easier being an actor. So finally, as usual, we want to request you all. It's a very humble request. It's a very good film. You all will enjoy it. Please go to your nearby theaters. अपने नज़दीकी सिनेमा घरों में जाइए टिकट लीजिए और हमारी फिल्म देखिए दी हाइस्ट थैंक यू सो मच जो भी लोग जा रहे हैं सिनेमा घरों में उनको अच्छी लग रही है फिल्म और मैं चाहता हूँ कि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जाएं और फिल्म देखें एंड वेरी हैप्पी एक्टर भी है इसके साथ काम करने का एक्सपीरियंस कैसा रहा
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था हमको, हमारा क्रू बहुत अच्छा था, सिनेमाटोग्राफर, एडिटर, राइटर, ऑल द एक्टर्स बहुत अच्छे हैं। हम लोगों ने मॉरिशस में ब्यूटीफुल लोकेशंस पे शूट किया हुआ है, आपको फिल्म में देखेंगे आपको पता चलेगा। और ओवरऑल एक्सपीरियंस वॉज ब्यूटीफुल, रियली एंजॉय। संदीप सर को मैंने बोला था लेकिन वो अपनी नेक्स्ट फिल्म के लिए बिजी हैं, लेकिन वो बॉम्बे जब आएंगे तब उनके लिए एक स्पेशल स्क्रीनिंग जरूर रखी है हम लोगों ने, वो जब भी आते हैं उनके साथ जरूर फिल्म देखेंगे। उनको बहुत खुशी हुई उनको कि उनका मतलब उनके असिस्टेंट में से मैं पहला असिस्टेंट हूँ जिनकी फिल्म बनी है। ही वॉज वेरी हैप्पी फॉर दैट एंड ही विश मी लक। बहुत बटरफ्लाइज है पेट में, एक्साइटमेंट है। कभी कभी क्या होता है ना कि हम लोग सबके लिए तो ठीक है लेकिन अपने घर वालों के साथ जब हम लोग फिल्म देखते हैं तो उनका एक्सपेक्टेशन हम पूरे कर पाते हैं कि नहीं, उसका एक बहुत एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक प्रेशर होता है, तो वही फील कर रहा हूँ। लेकिन ऑल इन ऑल वेरी एक्साइटेड। हाँ आए हैं, काफ़ी सेलिब्रिटीज आए हुए हैं, वी आर वेटिंग फॉर सिद्धांत कपूर, आई थिंक उनका तो शो है इससे शायद थोड़ा लेट है लेकिन आएंगे। और बाकी भी सेलिब्रिटीज वी आर एक्सपेक्टिंग, अब लेट्स सी, अब बारिश का मौसम है, थोड़ा आगे पीछे हो रहा है सबका, बट होपफुली विल सी सम सेलिब्रिटीज। थैंक यू। Actor, I feel very proud because this is our baby. We shot this 2 years ago and it was a one-month procedure. और हमने बहुत मेहनत की है, बहुत ज़्यादा मेहनत की है। अभी तक जितने मैंने फीडबैक्स देखे हैं, they are very good and we are proud of ourselves that our baby is doing so good. So yes. We are very privileged that our film is getting released and all the hard work is coming across and now people are going to watch it. Yeah. Okay, so basically I'm Suzy, I'm Ananya's manager and इस पूरे जो हाइस्ट पे हुआ है उसमें हम सब ने एक्चुअली बहुत मेहनत की है। सो आई एम द काइंड ऑफ पर्सन जो सिर्फ अनन्या जिस पे ट्रस्ट कर सकती है, जो हमेशा उसके आसपास है। एंड कैसे हमने वहाँ गए, वहाँ पे जाके हाइस्ट कंडक्ट किया, एक दूसरे पे भरोसा किया और यस दैट्स इट। सो माई कैरेक्टर नेम इज राहुल एंड राहुल इज अनन्याज पार्टनर इन द कंपनी एंड ही टेल्स हर दैट Virencha is living at so and so place. So he basically fixes everything and takes the entire team to Mauritius and then they conduct the heist. Thank you so much. Please aap log movie dekho and I hope you all enjoy. Thank you so much. Thank you for coming. काम करने का और मतलब lyrics से लेके compositions लेके हर एक चीज़ एक part होती है, तो मुझे लगता है कि सबने अपना पार्ट बहुत अच्छे से निभाया और उन चीज़ों को लेकर बहुत गाना जो है वो बहुत अच्छे से बाहर आया। तो आई फील कि सबकी मेहनत उस पर और बहुत ही अच्छा है और ट्रेलर में देखा मूवी का वो बहुत ही प्यारा दिख रहा है और अभी हम जा रहे हैं मूवी देखने के लिए। तो ऑल द बेस्ट टू एवरीवन, टू द होल टीम ऑफ द हाइस्ट। तो थैंक यू सो मच गाइस। इश्क तेरे तो जिन्ना भी मैं कर ला कम लगदा है, तो मिले तू मैनू दिल शुकराना है, बन के नसीबा मेरे कोल आजा तेरे उत्ते जिंदगी लुटावा, हाँ हसदी जे तू पलता नू चुका के ओ मेरी हीरे जी करे देखदारवा। Thank you. Trailers are showing it all. It's looking really good. I'm excited to see the performances. In fact, I've been waiting to watch this movie since a very long time. So I'm sure it's going to rock. And I just can't wait for the clock to click 9 o'clock and go to the theater and watch it. Yes, I have my premiere also happening at Z5. The movie is going to release. The premiere is on 24th. So I'm excited for that as well.
एंड आई होप माई फ्रेंड ऑल्सो कम्स टू सपोर्ट मी फॉर दैट. सो आप लोग भी देखिएगा फॉर श्योर. थैंक यू सो मच. थैंक यू.